अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। प्लीज़ जो है वीडियो एंड तक देखिएगा। आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी एक प्यारा सा ब्रांड जो मैंने फाइंड किया है टिकटॉक पे। और इसकी लैशेज़ मैंने जब फर्स्ट टाइम देखी, ओ माई गॉड, इतनी खूबसूरत लगी कि आई हैड टू बाय दिस। सो फाइनली भी क्या हुआ कि ब्लैक फ्राइडे डील्स चल रही थी, तो इस पेज पे जो है, जो मैंने टिकटॉक पे फाइंड किया था, उसकी सारी डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी। और आप जो हैं पीछे इन बॉक्सेस के पीछे देख भी सकते होंगे, और मैं दिखाऊंगी भी कि उस ब्रांड का नाम भी लिखा हुआ है कि वो कहाँ से है। अच्छा, मैं बात कर रही थी कि ब्लैक फ्राइडे की सेल चल रही थी, और ये जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा चीप प्राइसेस मिले हैं। यूजली आई लैशेज़ जो होती हैं वो ज़्यादा जो है इतनी इनएक्सपेंसिव नहीं मिलती, और आप कहें कि बहुत चीप मिले, ओबियसली ये मेक और जो भी उनकी क्वालिटी होती है डिपेंडेंट उनकी प्राइसेस भी होती है। जैसे भी आप कोई बड़ा ब्रांड उठा लें, हुदा ब्यूटी, तो वो भी एक्सपेंसिव ब्रांड है, और उसकी भी जो लैशेज़ हैं वो बहुत जो हैं महंगी मिलती हैं। खैर, बात आ जाती है इस ब्रांड को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि इस तरह के बहुत से ब्रांड्स जो होते हैं होम बेस्ड बिजनेस होते हैं, जो लोग घरों से करते हैं, और टिकटॉक पे बहुत ज़्यादा ये ट्रेंड है, और हमें उन्हें सपोर्ट भी करना चाहिए। तो मुझे ये छोटा सा जो है ब्रांड नज़र आया, और मज़े की बात ये थी कि छोटी सी यंग लड़की जो है इस ब्रांड को जो है चला रही थी, विच इज़ वेरी प्राउडफुल कि आजकल की लड़कियां भी जो हैं बिज़नेस की तरफ आ रही हैं। अच्छा, ब्रांड को थोड़ा सा मैं बताती चलूँ कि ये मैंने किस हिसाब से परचेस किया, मतलब इसकी प्राइसेस और इसकी पैकेजिंग और किस तरह आया था। जिस तरह आया था बहुत सेफली आया था, कोई भी चीज़ टूटी नहीं थी, और चीज़ें पूरी थी, मुकम्मल थी। क्योंकि कभी कभी जो होता है ना, चीज़ें एक दो मिस भी हो जाती हैं, फिर आपको कॉन्टेक्ट। तो यूजली इनकी प्राइस अराउंड $6 थी, और $6 में इतनी अच्छी लैशेज़ और क्वालिटी और जो जो उनका स्टाइल है वो यूजली नहीं मिलता। और ऊपर से लगी हुई थी सेल, तो मुझे अराउंड ये $3 समथिंग की मिली है, विच इज़ वेरी वेरी चीप। और पैकेजिंग को देखा जाए, स्टाइल को देखा जाए, तो मुझे सब अच्छे लगे हैं। और अभी जो मेरे हाथ में है वो इनकी मिंक कलेक्शन है, और बहुत ही खूबसूरत पैकेजिंग है, और बहुत हार्ड है, मतलब कि कोई चीप सी नहीं है क्वालिटी की आपको गत्ते वगैरह जो हैं टूटे हुए मिले, या उस तरह आप मतलब कि आप इसे रीयूजेबल भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि आपने लैशेज़ यूज़ की, और आपको डर होता है कि भी लैशेज़ गुम जाएं या मिलती नहीं है, तो आप दोबारा इसके अंदर फिक्स कर सकते हैं, और आप इसे काफ़ी टाइम के लिए जो है ना यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी इनकी एक कलेक्शन थी, इसमें से मैंने सिर्फ एक ही चूज़ किया है। वो भी बहुत प्यारा स्टाइल था। मुझे इस तरह की लैशेज़ और फ्लरी बहुत प्यारी लगती हैं, और ये बहुत जो है, अगर आप इनकी लैशेज़ को काशीज़ लैशेज़ से भी कंपेयर करें, जो पाकिस्तान में बहुत नाम उसका बहुत ज़्यादा है, आजकल बहुत इन है, ट्रेंड में है, तो उन जैसी लैशेज़ को जो है ना, ये मोस्टली में भी उससे अच्छी क्वालिटी होगी। आई मस्ट से कि जो आप देख रहे हैं स्टाइल, आपको नज़र भी आ रहा होगा, बहुत ही खूबसूरत है। और इसके साथ साथ मैंने जो है ग्लू पेन भी लिया है, जो आजकल एज आ आई लाइनर चलता है। मुझे बहुत मसला होता है कि आई लैशेस लगाओ और इसके ऊपर ग्लू लगाओ, उसको फिर 1-2 मिनट के लिए इस तरह है। पर इसका जो है नेम है, आप देख सकते हैं कि ऑलिव इसका जो है कलेक्शन का नेम है, जो स्टाइल का नेम है, सॉरी। तो ये दो चार मैंने ली थी, फर्स्ट टाइम था, और मुझे नहीं तो पता था कि इनकी जो क्वालिटी इतनी अच्छी होगी। और साथ में मुझे उन्होंने कॉम्प्लीमेंट्री ये ट्वीज़र और स्पूली भी दिया था, और स्टिकर्स भी आए थे, और एक छोटा सा कुछ स्टफ़ एनिमल्स टाइप था, बहुत क्यूट सा था। वो मैंने अपनी बेटी को दे दिया, क्योंकि जैसे उसने देखा ना कि उसने ना खोलने की कोशिश की, मैंने कहा इससे पहले ये वो मेरी चीज़ों को ख़राब करे तो मैं उसके हवाले करूं। तो ये वो पेन है जिसके बारे में बात कर रही थी मैं, बहुत ही यानी पिगमेंटेड है, और ग्लू वाला है। मतलब कि अगर आप इसके ऊपर आराम से जो है लैशेस लगाएंगे, वो चिपक जाएगी, आपको एक्स्ट्रा ग्लू लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। 2 in 1 है, आप इसको एज अ आई लाइनर भी यूज़ कर सकते हैं, और एज अ ग्लू भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये लॉन्ग लास्टिंग है। और इससे जो है, मैंने जब इसको यूज़ किया तो इसको रब वगैरह भी किया, कोशिश की कि ये ख़राब हो जाए, मतलब उतर जाए, पर ये बिल्कुल भी नहीं उतरा। और इस तरह के मार्कर्स जो होते हैं, इंक वाले, ग्लू वाले, बहुत हैंडी होते हैं। आपको जो है ग्लू लगाकर जो है काफ़ी देर तक वेट नहीं करना पड़ता, फिर लगाना पड़ता है, और मुझसे तो कभी सही तरह से चिपकती भी नहीं है ग्लू वाली आई लैशेज़। तो ये बहुत अच्छा है कि आई लाइनर लगाया आपने, और ऊपर जो है आपने आई लैशेज़ लगा दी, और जो है आपकी जो है आई लैशेज़ लग भी जाएंगी, और आपका आई लाइनर भी जो है सेट हो जाएगा।
तो बहुत ही प्यारा जो है क्वालिटी है इसकी, पैकेजिंग है, बिल्कुल भी नहीं लगता कि कहीं से चीप है। ओब्वियसली इस पे अच्छा क्वालिटी स्पेंड की हुई, अच्छा इस पे उन्होंने जो भी स्टार्ट किया बिज़नेस, और इसी तरह कस्टमर्स बनते हैं। और मैंने ये जो है टिकटॉक पे फाइंड किया था, मेरी रैंडमली मेरी आंखों के सामने ये गुजरा, और फ़र्स्ट तो मैंने इसको नहीं परचेज़ किया, मैंने देखी इसकी वीडियोस वगैरह, मुझे काफ़ी पसंद आया। और इस दौरान फिर ब्लैक फ्राइडे सेल थी, तो मैंने कहा व्हाई नॉट मैं ट्राई करूँ, अपने व्यूवर्स को जो हूँ बताऊँ, और आपने अगर कुछ इसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी। गाइस ये थी मेरी आज की वीडियो, आई होप आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, अच्छी लगी